जला दिया भाई, जला दिया। कह रहा छोटा मोटा काम होता रहता है। ये किसी को याद नहीं है, तो अपन पहले बताओ वहाँ का यार नागी होता है, वहाँ का यार चोर होता है। अब कल आया था मुंडी लेके, तो वहाँ वो इधर पूछ रहा है क्या ये हमारे करे इधर दिया मुझे बताया देखो यहाँ नहीं है हमारे पास। यहाँ पे कोई आता नहीं, पता लगा पता भेज देता हूँ। कॉफी नहीं आया, कॉफी नहीं आया, कॉफी तुमने बोल दिया ना आएगा कल आएगा। कॉफी बाबा नहीं आएगा। हम जब तक तो अब तक कितनी क्या भाई बच्चे तैयार के बाद